عليه الصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه ورزقا طعاما وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبيا ربيا رسولا مدنيا بأخيه أسد الله مسمى بعلي وبزهراء بطولا وبأم ولدتها وبسبطه وبشبله هما نجل زكيا وبسجاد وبالباكر والصادق حقا وبموسى ورضا بتقيا ونقيا وبذي العسكري حجة القائم بالحق الذي يضرب بالسيف بحكما عزليا بتقبل بقبولا حسنا رب دعانا بمحمد بمحمد بعلي بعلي اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. ذکر پاک دی قبولیت واسطے درود پاک دے نال سارے زبان معطر فرماؤ. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. سب تو پہلے میں حقیر دی طرف ہوں پورے شعبان المعظم دی مبارک ہے. بسم اللہ جی بسم اللہ. اس پاک مہینے دا صدقہ واسطہ دعا کر رہے ہیں مالک کائنات ساڈا اس جشن دا اہتمام کیتا اساں زاکرین دی پڑھائی تساں مومنین دا ٹور آیا ایک خرچ اخراجات مالک کائنات ساڈی ایک قلیل جی عبادت اپنے ذکر دا صدقہ واسطہ اپنی بارگاہ اقدس دے وچ قبول فرماوے منظور فرماوے. اس ذکر دا صدقہ واسطہ دعا کریا ہے مالک کائنات جتنے بھی مومنین و مومنات بیمار ہیں حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں اس ذکر دا صدقہ واسطہ مالک کائنات ہر بیمار کو صحت کلی عطا فرما. اس ذکر دا صدقہ واسطہ جتنے بھی مومنین و مومنات بے اولاد ہیں مولا علی اسکر پاک بادشاہ دی پاک اماں دی پاک جھولی دا واسطہ مالک کائنات ہر عزادار دی جھولی نو آباد فرما. لکھاں دعاواں دی کا دعائے مالک کائنات اساں وارث دے ہوندے ہویاں بے وارث ہو گئے ہیں مالک کائنات سان ساڈے پردے والے وارث دی زیارت جلد نصیب فرما. اپنے آقا دی آمد و سلامتی واسطے بلند آواز نال درود پڑھو اللہم صلی علی. میں اپنے بادشاہ دی نوکری ڈیوٹی تو پہلے جتنے بھی بزرگ ازادار تشریف فرماؤ بزرگ ازادار اپنی جات تے بیٹھے رہن جڑے نوجوان بھائی بیٹھے ہو مجلس دے وچ اپنا مہمان سمجھ کے بھائی سمجھ کے مولا دے ذکر دی خوبصورتی واسطے ایک ترلہ ہے ایک منت ہے قبول فرماؤ. جڑے زیادہ پیچھے بیٹھے ہو تھوڑی جی تکلیف کرو تھوڑا تھوڑا ہی میں ذرا قریب آ بزرگ بندے بیٹھے رہن بیک نہیں اٹھنی بھائی اس پاس ذرا تھوڑی تکلیف کرے بھائی تسی تھوڑا جی میں قریب آ او ذرا پیچھے آن والے بندے نوں جگہ نہیں بچارے نوں ملدی اجازت ہے میں اپنے بادشاہ دی نوکری ڈیوٹی دی ابتدا کراں. بسم اللہ. مولا پاک آپ کو صحت و تندرستی دے مولا آپ کا سایہ سلامت رکھے آپ جیسے عزاداروں کی بہت ضرورت ہے دعا کیجئے گا میں مالکوں کی نوکری ڈیوٹی شروع کرتا ہوں. میرا دل چاہندا ہے اج دی اس پاک محفل دی ابتدا اپنے بزرگاں دے ایک جملے تو کرنا میں نہیں پتا جملہ کہ دل میں چترے گا میں نہیں جانتا کہیں دے سر تو گزر جائے گا اتنی منت ضرور ہے جدی سمجھ چاوے ذکر دی تائید واسطے ضرور بولے آئے میرے والد پڑھ جن میں نہیں جانتا کہیں دے دل میں گل اترنی ہے کہیں دے سر تو گزر جاؤنی ہے نیاز مولا ذرا جملے دا توازن کرنا تے پھر بولنا پہلے تولنا ہے پھر بولنا ہے میرے والد پڑھ دیں کہ اللہ دی اس کائنات دے نیاز مولا میں توجہ چاہنا اللہ دی اس کائنات دے ہر حاجت مند انسان دی آخری اپیل دا نام حسین آباد رہو آباد رہو جنہاں ہاتھ چایا مولا تو نے ہاتھاں نوں سلامت رکھے یار مولا کسے دا محب جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ حیدری
बहुत शुक्रिया है, बहुत शुक्रिया है, बहुत बड़ी नवाजिश है। मैंने तवक्को ना आई इतनी खूबसूरत अंदाज दे नाल तुसीं समाअत फरमाया। चलो मैं वक्त जाया ना करा। मेरे एक सुन्नी भाई ने किबला मेरे ते सवाल कीता कि ज़ाकिर साहब तुहाडी शिया कौम दी इक गल दी समझ नहीं आ सकी, तुसां लोक फितरत दे उल्ट जाए लोग। मैं कहा जी कीवें? उस आखे जी मैंने गल समझाओ, मैंने इस गल दी जरा भी कुछ समझ नहीं आ सकी, मैंने पता नहीं लग सकिया, तवज्जो मेरे पास रखना। उस आखे जिहड़ा मुहर्रमुल हराम गुजरे है एक दस दिन का अशरा जिहड़ा है ये तो मुसलसल है, फिर मजालस का सिलसिला दो महीने रहा है। वो आदा मेरी अकल चो गल बाहर है, इतना बड़ा पिंडा, इतनी ज्यादा गर्मी, इतना ज्यादा हबस, इस हबस दे विच बह के, इतनी गर्मी विच बह के, पखा भी हवा की बजाय अग पे सटता है। उस आखिया मेरी अकल बंद हो गई है कि मजलस दे विच तुहाडे नाल बच्चे भी मौजूद ने, खवातीन भी मौजूद ने, जवान भी मौजूद ने, बुजुर्ग भी मौजूद ने, हत्ता के बीमार लोग भी मौजूद ने। इतने हबस ज्यादा माहौल दे विच बह के सची सची गल दसो, जिंदा की मेरा दे ऑक्सीजन कि मिलती है, तुम्हें हवा कितों मिलती है? मैं आ दिखरे हुसैन कतल करेगा बंदा मेरा, जिसने समझ आई तो ना बोलिया। मैं आ दिखरे हुसैन तेन मैं समझावा इतनी गर्मी बह के, सानू ऑक्सीजन कि मिलती है, सानू हवा कि मिलती है? मैं अर्ज कर रहा हूं, मैं जिसमें सांस लेता हूं हवा का बल से आती है। जड़े अदब सुन के बोलते हो जरूर बोलिया मेरे नाल, आबाद रहो आबाद रहो। माला तोड़े हथन बाबा जी बिस्मिल्ला करा जी बिस्मिल्ला करा। मैं जिसमें सांस लेता हूँ, मैं जिसमें सांस लेता हूँ हवा कर बल से आती है। मैं जिसमें सांस लेता हूँ हवा कर बल से आती है। मेरे दिल के धड़कने की सदा कर बल से आती है। मेरे दिल के धड़कने की, मेरे दिल के धड़कने की सदा कर बल से आती है। सरे मिंबर में कहता हूँ मेरा शब्बीर राधक है, सदा लंगर पे पलता हूँ कि जाकर बल से आती है। आबाद रहो मौला तेरे हथन सलामत रख। सारे बोले आए हैदरी जी बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज़िश, मैं बहुत ममनून और मशकूर हूँ। मैं वक्त आया कीजिए बगैर अगली चार सत्रह जनाब की छोरी तक पहुंचाऊं। कली के जैसा है वो, जड़ी नहीं बोलने वाली गल ना बोले, जड़ी बोलने वाली है। देखो पढ़ने वाले का हक बनता है, सुनने वाले का हक जाया ना करे, सुनने वाले का हक ना मारे जी। मिंबर तो जो डिलीवर करना चाहिए है, जड़ी बात मिंबर दे शाया निशान ना हो वो नहीं करनी चाहिए मिंबर तो जी। जड़ी गल शाया निशान है वो पहुंचावनी चाहिए मोमिन तक। पढ़ने वाले का, पढ़ने वाले से फर्ज है, सुनने वाले का हक ना मारे। मैं तुम्हारा हक नहीं मारांगा, तुसा मेरा नहीं मारांगा, हक नहीं रखना बिना, मैं तुम्हारा रखना ना तुसा मेरा रखना है। कली के जैसा है वो, याके फूल जैसा है। अगला मिसरा ने आदमी वाला, कली के जैसा है वो, याके फूल जैसा है, अली की मिसल है वो या बतूल जैसा है। आबाद रहो आबाद रहो आबाद रहो। कली के जैसा है वो, याके फूल जैसा है, अली की मिसल है वो या बतूल जैसा है। बयां कैसे करे कोई उस हुसैन का हुस्न के जिस हुसैन का बेटा रसूल जैसा है। आबाद रहो आबाद रहो आबाद रहो आबाद रहो भाई, आबाद रहो भाई, जिंदा सलामत रहो। बहुत शुक्रिया है, बहुत नवाजिश है। लो जिन्हें सत्रह वास्ते मैं हूं तक जगह बनाई है ना, तुहाडे ज़हन तैयार हो गए, ये सत्रह जनाब की झोली तक तोहफातन समझ के भेज रहे हैं। जमीने करबो बला ते करीमे करबला, जिस वक्त कले रह गए, चलो तुहाडी मोहब्बत वेख के मैं पूरी बात कर दा। हाँ हाँ बाबा, वगरना अज मौला दे फजाइल सुन के पता है लोगों के चेहरे ते जर्दी आ जाती बड़ी जल्दी। अजी अजी एक मेराज पाक मुहम्मद की थी। अजी एक मेराज हुसैन बादशाह जी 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 जी। उस मेराज और इस मेराज फर्क क्या है? एक पाक नबी मेराज की थी, एक पाक हुसैन की थी, फर्क क्या है? कले रह गए जमीन ने करबो बला पे, ओ मुलाकात का वेला आ गया, बैठे होके या टुर गए। लका उल्ला का नाम दिता गया उलमा के नजदीक इस मुलाकात को। अच्छा अच्छा, तुम कोई बहुत जरूरी बंदा मिलन आ गए, तुसी बच्चिया नु भी मना कर दो भाई कमरे च नहीं आना, मेहमान खाने च नहीं आना, बाकी दोस्तों भी मना कर दो मेरे करीब नहीं आना।
हुसैन वाला मना किसने नहीं किया, 9 लाख दी रूह कब्ज करके कोल रख ले। बैठे हो के टर गए हो यार, बोलो यार, जड़े अकीदे वाले बैठे हो का बोलो। मेरी मुलाकात दे विच कोई हायल ना होवे, 9 लाख दी रूह मेरे मौला कब्ज करके कोल रख ले, मेरी मुलाकात दे दरमियान कोई हायल ना होवे। उस वेले जमीने करबो बलाते इवें बहके मेरे मौला जड़ी पहली गल कीती, इजाजत है मैं जनाब दी छोली तक पहुंचावा, शहरे तरसीले विलायत की हसी रेती पर। शहर मेरी किस्मत भाई, शहरे तरसीले विलायत की हसी रेती पर एक बेदिल से कहा उसके ही दिल ने आ जा। नामे माला नामे माला में थोड़ी तवज्जो तलब, अल्लाह हू अकबर अल्लाह हू अकबर। शहरे तरसीले विलायत की हसी रेती पर एक बेदिल से कहा उसके ही दिल ने आ जा, एक बेदिल से कहा उसके ही दिल ने आ जा। एक मोहम्मद तुझे खलवत में गया था मिलने, मुझ में है 5 मोहम्मद मुझे मिलने आ जा। आबाद रहो आबाद रहो। मेरे भाई सब तो पहले लफ्ज बदल, जिथा तुहाडे इमाम दी महफिल होवे या जिथा तुहाडे पाकां दी महफिल होवे ओ इमाम तुहाडे भी हैं, ओ सिर्फ साडे शियां वास्ते नहीं आए। चलो तुहाडी मेहरबानी है, तुसी सारा कुछ चाह के शियां दे खत्ते पा छड़िया, सानू कबूल है। उन्हें सवाल कीता ए तुसा शिया आ दियो जिथा भी पाकां दी महफिल होवे, पाक जरूर आंदे ने। चलो मैं ज्यादा दूर दी गल नहीं करदा, तुहाडा ए भी आखना है पूरो गिलमान भी आंदे ने, फरिश्ते भी आंदे ने, भाई किवें? तो मैं उसकी गल दा उसका मुकालता जरा दूर कर दिया। मोमन जहां भी फर्शे अज़ा को बिछाएंगे, आबाद रहो आबाद रहो। मोमन जहां भी फर्शे अज़ा को बिछाएंगे, वहां साक नाने अर्श भी तशरीफ लाएंगे, वहां साक नाने अर्श भी तशरीफ लाएंगे। मौलाए कायनात के बेटे की बदम है जबरील, क्या है उसके फरिश्ते भी आएंगे। आबाद रहो आबाद रहो आबाद रहो। लो खत्म हो गई मेरी नौकरी। तुसें जानते हो ना बच्चियां दा सिलेबस, स्कूल दा सिलेबस, वो इसके खिलाफ एहतजाज भी हो रहे हैं। वाकया करबला शामिल नहीं जी, नबी नाल वफा करने वालों का नाम शामिल नहीं, तवज्जो है या नहीं है? जिन्हां दे बच्चे स्कूल जाते हैं या वह नौजवान भाई जिहड़े जिक्रे पाक च बैठे हो, जिहड़े खुद स्कूल जाते हो, कॉलेज जाते हो, यूनिवर्सिटी जाते हो, सर जाओ, वो मेरे भाई ये वेले हुण लंघ गए, ये वेला हुण गया। हाथ खोल के नमाज पढ़ना कहां लिखा है? तैनूं किन्नी क वारी दसी है ये जुलजना कहां लिखा है? जा मार्केट दे विच जा, उन्होंने जाके आख भी है जड़े गैर मसलक दे लोग शियां नूं सवाल पूछदे ने, वो कई किताबां छप चुकी हैं जी, वो मौजूद हैं, वो किताबां पढ़, मिंबर तो ढेर बयान होए। ये वेला गुजर गया बाबा, इन्हां दे सवाल करन दा वेला गुजर गया, हुण साडी वारी। बदतमीजी नहीं, बेअदबी नहीं, गुस्ताखी नहीं, बा अदब तरीके दे नाल मैं इन्हां लोगों दे कोलों एक गल पुछना चाहना। सिलेबस छापन वाले बदतमीजी नहीं है, एक इल्तमास है, एक इल्तजा है, जरा जवाब दियो। आले नबी का जिक्र था जिन वाकयात में, तुहाडी मर्जी दी गल है, मैं तुहाडा हक नहीं रखिया, मैं तुहाडा हक नहीं रखिया। आले नबी, मैं पिया पुछदा, आले नबी का जिक्र था जिन वाकयात में, वो वाकयात मिलते नहीं दीनियात में। हाय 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 हाय, आले नबी का जिक्र था, आले नबी का जिक्र था जिन वाकयात में, वो वाकयात मिलते नहीं दीनियात में। खैरात जिनके नाम पे लेता नहीं कोई, शामिल है ऐसे नाम भी इस्लामियात में।
हैं आबाद रहो जिंदा सलामत रहो जी बिस्मिल्लाह। तो कसीदा पेशे खिदमत है। इंसान वो शायद तकसीम कर सकता है जिहड़ी कोल होवे, जिहड़ी कोल होवे ही ना वो क्या किसे नूं तकसीम करनी है जी। तो मेरे कोल तुहानूं सुनावण वास्ते, तुहाडे विच तकसीम करन वास्ते, तुहाडियां झोलियां तक, अजहान तक, दिलां तक पहुंचावण वास्ते मैनू जिहड़ी शायद विरसे च मिली है उसका नाम है अदब। मैं इहो पहुंचा सकदा, इहा कबूल फरमाया है जिस पाक मखदूमा दी पाक नजूल है जी। पहली शाबान उस मखदूमा दी पाक अजमत दे दो शेर बयान करना चाहना है। अगले पिछले मिल के पाक मखदूमा दी पाक जात ते सारे दरूद पढ़ो ना बुलंद आवाज दे नाल। जड़े साहेबान पिछे तशरीफ फरमाओ, मैं बुजुर्गों नाल मुखातिब नहीं, नौजवान भाई नाल मुखातिब हां। जितने भी नौजवान भाई बैठे हो, अगर ते सलवात उची पढ़िया, जे किसी के कपड़िया नूं कोई इस्तरी दा वट टुट जावे तो मैं उहदा नुकसान पूरा करांगा। पढ़ो ना एक दफा बुलंद आवाज नाल वाला सुनो पहली शाबान अरशे उला से, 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 सुनो पहली शाबान खुतबा बता रहा है कि कैदी यजीद, सुनो पहली शाबान अरशे उला से, सुनो पहली शाबान क्या होया पहली शाबान सर जानना मैं, सुनो पहली शाबान अरशे उला से, अली गए में उतरी अली लगे अली की, सुनो पहली शाबान अरशे उला से, सुनो पहली शाबान अरशे उला से, अली गए में उतरी अली लगे अली की, सुनो पहली शाबान अरशे उला से, अली गए में उतरी अली लगे अली की, अली घर में उतरी अली लगे अली की, नवासी को देखा तो बोले मोहम्मद, तो बोले मोहम्मद हकीकत में ये है हकीकत अली की। अल्लाह अकबर, नवासी को देखा तो बोले मोहम्मद, नवासी को देखा तो बोले मोहम्मद हकीकत में ये है हकीकत अली की। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज है। पाक मखदूमा दा पाक इसमें पाक जरा गौर फरमाओ कितने हरूफ हैं, जे ये नून बे चार हरूफ इना नाल मिलके पाक बादशाहवादी दा पाक इसम पिया बनता है। मैं दसना चाहना ए जे क्या है, ये क्या है, नून क्या है, बे क्या है, किने भाई ये जे से है मगर हुसैन ओ
आबाद रहो, आबाद रहो, आबाद रहो। बहुत शुक्रिया है, बहुत नवाज है। सदा जियो, आबाद रहो, जिंदा सलामत रहो। ये जे क्या है, ये क्या है, नून क्या है, बे क्या है, किने भाई ये आबाद रहो, जिंदा सलामत रहो। जीनत अली की, हकीकत अली की, बलागत अली की। शेर भेजना चाहना बड़ी जल्दी दे अंदाज दे नाल। पाक अली बादशाह जो आए ना अपनी पाक धी कुचाया, या मैं इंज आखा अली ने अली कुचाया। अली दी धी भी तो अली है ना। अपनी पाक धी कुचाया, हां दे नाल लाया। हबश दी मलका सवाल की, या अली जरा अल्लाह वाली जुबान विचों तारफ करवावे ना, एक कौन आया? आबाद रहो, आबाद रहो। मैं लिसान लिसान अल्लाह जो सुनना चाहनी है। किस मखदूमा दा नजूल है, किस मखदूमा दी आमद है, इस पाक मखदूमा दा तारफ क्या है? अली पाक बादशाह अपनी पाक थी कुचाया है, झूले दे विचों चाया है, जाके जेड़ा तारफ करवाया। मैं अपने लफ्जां च बयान करन लगा किवें भाई, देखो ना भाई, महंगाई का दौर है, वोट करीब आन तो फिर काउंसलर गल सुनता है। अजी जिसले वोट वोट लंघ जाना, इलेक्शन लंघ जावे, फिर गलियां कच्चियां दियां कच्चियां जी, और रोड टूटे बजे फिर नहीं सुनते। तो महंगाई का दार दारा है। गरीब गुरबा लोगों वास्ते अगर किसे ऐलान नहीं किया, तो आओ हुसैन बादशाह ने गरीबों वास्ते एक पैकेज का ऐलान किया है। इजाजत जश्न शाबान मनाओ के हुसैन आए हैं, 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 जश्न शाबान मनाओ के हुसैन के हुसैन आए हैं, जश्न शाबान मनाओ के हुसैन आए हैं, जिनका अल्लाह की बड़ी दुनिया में कोई भी ना हो, उन गरीबों को बताओ के हुसैन आए हैं। बिस्मिल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाज है। मेरे मौला दा नजूल होया,
अल्लाह की जात पाक ने अपने तमाम फरिश्तियां दी तमाम इबादत छुड़ा के एक ऐलान चा कीता, जल्दी करो इबादत छोड़ो, अज ए इबादत नहीं, अज ए इबादत। मेरा अल्लाह एक इतना बड़ा दिन है, रुकू वाले रुकू छोड़िया है, क्याम वाले क्याम छोड़िया है, सजदे वाले सजदा छोड़िया है, तस्बीह वाले तस्बीह छोड़ी। आखिर इतना बड़ा रोज क्यों? फरमाया दस तो मैं आज भी सकदा, मगर इंतजार कर जिस दिन ये शहजादा नबी की पुछते आ बैठे ना दौरान नमाज, फिर पता लगना है कौन आया है। हुक्मनामा क्या मिलिया फरिश्तियां को, आर्डर नामा क्या मिलिया सारे फरिश्तियां को, अल्लाह की जात पाक ने जमा करके जड़ी गल की थी कि मैं भाई बारिश देखो भाई जैंदे खार बिस्मिल्लाह दुरूद पाक ना जुबान मुअत्तर फरमाओ सारे साहब आगे मेरे भाई। आबाद रहो जिंदा सलामत रहो। मैं शेर भेज रहे हैं जैंदे खार किसी बच्चे दा, अजकल दे दौर दे विच कोई बच्चा पैदा हो गया जी उदे दरवाजे ते कोई टुर जावे वो बंदा आप सोचता है यार खाली ना जावे, अज मेरे को वड्डा दिन है, मेरे घर को बच्ची बच्चे दी पैदाइश है। हुसैन बादशाह दा नज़ूल होया, ज़ाते परवरदिगार ने एक फरमाइश कीती है, फरमाइश किस नु कीती है? खुद साकी ए कौसर को, साकी ए कौसर को मुखातिब करके अल्लाह दी ज़ात पाक ने एक गल कीती है, गल केड़ी कीती है किवें भाई? खुद के मैदान कुले कुल के दीवान मिले, खुद के मैदान कुले कुल के दीवान मिले, सब नबी पीने लगे पीके ही जीने लगे, सब नबी पीने लगे पीके ही जीने लगे, रब्बे रहमान ने खुद साकी को सर से कहा आज मुझको भी पिलाओ के हुसैन आए हैं। नाराज ना होना भाई, नाराज ना होना, मैं एक गल करना। मेरे भाई ने सरकार कलंदर का नारा मारे, ये हूँ कुछ शहरों के कुछ इलाकों के अजीब एक रिवाज हो गया जी, आप मजलिसों में कलंदर का नारा क्यों लगाते हैं? क्यों? मजलिस हुसैन की है, मजलिस अली की है, जिक्र अली का है, जिक्र हुसैन का है, कलंदर का नारा क्यों आ गया? मेरे भाई इत च कि नाराज होने वाली गल है, इज्जत आबरू एक कप चाह का पी आके साडे नाल बह के मसला हल हो जाएगा, लड़िया मसले हल नहीं होंगे। मेरे बादशाह जिस वक्त अपना जहूर फरमावना है ना, 27 लोग मेरे मौला ने आके जिंदा करने, 27 बड़े खास होने, वैसे तो कई जिंदा करने ना, तो कई जिंदा करके भी मार देने जी। 27 जड़े लोग हैं, मैं जितनी गल कर रहा जिम्मेदारी नाल कर रहा, उन्हां 27 लोगों के विचों असहाबे कहफ भी मौजूद ने, असहाबे कहफ का कुत्ता भी मौजूद है, उत्थे कुत्ता आ जावे ते खैर है, इत्थे कलंदर का नारा मारिए ते तैनू गश कादा पै जांदा है जी। बहुत सारियां पाक हस्तियां दा नज़ूल है शाबाने मौज़म में, जे ते हर हस्ती दा मैं अलग अलग कसीदा चपड़ा ते वक्त बड़ा बीत जाना है, मेरे भाई पीछे आ गए। आखिरी कसीदा है, अगर इजाजत दे इक्को कसीदे दे विच मैं सारियां हस्तियां दा तज़करा जमा करके जनाब दी छोली तक पहुंचावां। सोहने घर ने सोहना कर्म कमाया है, शिया ने शाबान का जश्न मनाया है, सोहने घर ने सोहना कर्म कमाया है, शिया ने शाबान का जश्न मनाया है, सोहने
हुसैन मौला को चाया पाक पैगंबर अपनी जुबान चुसवाई एक बंदे दी दीद पै गई है पूरी जमात बना के ना लिया यार सुगल्ला अपने इस नवासे दा तारफ भी करवाओ ते ए राज भी खोलो ए तुसा अपना लुआब अपनी जुबान क्यों चुसवाई पाक पैगंबर अपने पाक शहजादे को चाया हां दे नाल लाया इना लोगों का सवाल सुन के इना लोगों की तरह मुखातिब होके फरमेंदे ना आ मैं राज खोलदा मैं क्या कीता है मैं क्यों जुबान चुसवाई किवें भाई सदा जी आबाद रहो मैं पहले भी अर्ज की आखिरी शेर पढ़ने लगा फिर आखिरी शेर तो पहले अर्ज कर रहा मैं तो आधा हक नहीं रखता तो मेरा नहीं रखना बड़ा कीमती जिहा शेर हुण पता लगे ना अदब सुन के कौन बोलता है इस अदब सुन के कौन दुआवां देंदा है आबाद रहो जिंदा और सलामत रहो यार सुन अल्लाह अपनी तकहीर दी धुली हुई जुबान दे विचों जरा तारफ तक करवाओ एक ऐसा शहजादा आया है मौला इमाम हसन मुजतबा दी पाक आमद ते ढेर सारा तारफ सुने यार सुल्लाह अपने इस नवासे का तारफ करवाओ एक कौन है क्या है किस अजमत का मालिक है पाक पैगंबर इन्हां दी गल सुन के फरमाइंदे ने आ मैं तारफ करवावा मेरा हुसैन कौन है क्या है किवें भाई